सांस लिए बिल्कुल ढीला, गर्दन ढीला। झुक के दिखाइए। किसी तरीके की दिक्कत आ रही है? नहीं नहीं, अभी आप दिक्कत नहीं। कहाँ से आए थे ट्रीटमेंट लेने के लिए? हम तो दुबई से आए थे। दुबई से आए ट्रीटमेंट। आपने कहाँ देखा था हमारा ये यूट्यूब? हमें दुबई में देखा था आपका यूट्यूब पे। अच्छा, आप दुबई, उसके बाद फिर आपसे कांटेक्ट किया था। इंडिया में आई। हाँ, इंडिया में आने के बाद में आपने फिर ट्रीटमेंट लिया। हाँ, आपने देखा दुबई से है। दुबई में मगर देखा था, आपसे कांटेक्ट किया। आप बोले मुश्किल नहीं, आप फोन करो, बात कर ले। हम कहा ठीक है, हम आ रहे हैं इंडिया, फिर आते हैं ठीक है आपके पास। आपने ये ट्रीटमेंट लिया जी, तो ये तो तुम्हें पता है ये कितना बुरा बीमारी है ये। हाँ, ये तो पता था, इसीलिए तो मैं भाग के आया वहाँ क्योंकि कितने कितने दूर आ सकते हैं कि आप दुबई से आके ट्रीटमेंट ले सकती हैं। ये बताइए आप कहाँ से? हम इलाहाबाद से हैं। इलाहाबाद से हैं। जी तो हमारे यहाँ आपने ट्रीटमेंट लिया। जी जी। ट्रीटमेंट लेने के बाद में जब आए थे तो बता देना, अगर मैं गलत बोलता हूँ, आपको सर्वाइकल भी था। आप बताएं। हाँ, सर्वाइकल था हमारे। और डॉक्टर पहले ही बोला था सर्वाइकल है आपके, इसको इलाज कराना पड़ेगा, अगर दवा से नहीं ठीक होगा तो ऑपरेशन कराना पड़ेगा। हाँ, और ये पैर में भी चला गया तुम्हारे? पैर में भी तकलीफ था। L45S1 भी थी। जी जी जी। हाँ, तो इसका भी ऑपरेशन बोल रखा है क्या? हाँ, नहीं, इसका बोला था ऑपरेशन कराने के लिए, ऑपरेशन सर्वाइकल बोला के लिए बोला था ऑपरेशन के लिए। हाँ, आप यहाँ इलाहाबाद बता रहे हैं ना? हाँ, इलाहाबाद। इलाहाबाद से आप आए और अलीगढ़ में ट्रीटमेंट लिया जी आपने। जी, अलीगढ़ में आया। 3 दिन रुक के लिया ना? 3 दिन। 3 दिन रुक के दिया है। तो 3 दिन में चल फिर के उठ बैठ के नहीं, बहुत आराम है, बहुत आराम है। हाँ हाँ, अब तकलीफ नहीं है। कूद के दिखाओ थोड़ा सा, कूदने का? नीचे उठा बैठ करो, बस एकदम दौड़ के दिखाओ। एकदम सही है। हाँ, किसी चीज की रोक टोक नहीं है। नहीं नहीं नहीं, आप कोई चीज का भागे दौड़े कूदे कुछ भी करें, कुछ भी नहीं ठीक है, है? एकदम आप खुश हैं? हम खुश हैं। तो आपने जैसे भाइयों से, छोटे बच्चों से, अपने जैसे बड़ों से क्या मैसेज देंगे आप? हम तो यही कहेंगे, अगर सर्वाइकल है, कोई भी तकलीफ है, अगर बैक पेन है, हाँ, साइड कुछ का भी है, आप आइए यहाँ पे, डॉक्टर के दिखाइए, यहाँ पे अच्छे से इलाज हो जाएगा आपका। देखिए, किसी को सर्वाइकल है, माइग्रेन है, कोई डिस्क ब्लॉक हो जाती है, थायराइड है, ब्लड प्रेशर है, गठिया है, या वेरिकोस वेन्स है, या मिर्गी दौरे आती हैं, इसका हमारे पास 100% ट्रीटमेंट है। और या नी में पेन है, या कोई जॉइंट पेन है, या AVN है, वो हम ठीक कर देते हैं। हमारे पास इसका इलाज है, 100% इलाज है। ऐसा नहीं है कि हम धोखे देकर ट्रीटमेंट देते हैं, कोई धोखे वोखे नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, बहुत अच्छा, खुश रहे आप, ठीक है? वजन उठाएं, भागे दौड़े, कुछ भी करें, अगर दोबारा ये डिस्क स्लिप हो जाए तो हम देंगे, ठीक है? इनका नाम अब्दुल मुश्ताक है। ये इलाहाबाद से ट्रीटमेंट लेने के लिए आए थे। इनको जो है 2019 से इनको सर्वाइकल की दिक्कत थी और लंबर स्पाइन में प्रॉब्लम है। अब आपको 3 दिन हमने ट्रीटमेंट दिया, आपको कैसा लग रहा है? आराम है। आराम है। जो लोग इस समस्या से जूझ रहे हैं उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? हम तो यही कहेंगे, जो भी इस समस्या से जूझ रहे हैं, सीधा जो है आइए यहाँ पे, इलाज कराइए। और आप अपने बारे में क्या कहना चाहते हैं? जैसे कि क्या अभी तो हमें पूरा आराम है, सही है, पैर भी सही है, कमर भी आराम है। किसी तरीके का झूठ बुलवा रहे हैं हमसे? नहीं नहीं नहीं, ठीक है। ऐसा तो आपको कोई भी प्रॉब्लम हो हमारे पास डायरेक्टली आइए। आपको कोई पूछने की जरूरत नहीं है कि आपके सर ये लंबर स्पाइन की प्रॉब्लम है या सर्वाइकल है, सर ठीक होगा नहीं होगा। आप आइए हमारे पास, बेफिक्र होकर आइए। आपको हमारे पास ट्रीटमेंट है इसका, आप डायरेक्टली हमारे पास आ सकते हैं। और कमर में थोड़ा सा मैं पूछ सकता हूँ? जी जी। देखिए, हम इंडिया में रहते हैं, तुम्हारे यहाँ अरबाब किसे कहते हैं? मालिक को बोलते हैं। मालिक को। अच्छा। मालिक। वो मालिक भी आने कह रहे कि तुम सही हो जाओ, तो दुबई से हम भी आएंगे। हाँ, बोला तुम जाओ पहले, करा के आओ, फिर उसके बाद हम आएंगे। एक बार चल के दिखाइए आप। चल के दिखाओ, एकदम सही है, एकदम। बैक साइड चल के दिखाइए, हाथ ऊपर करके दिखाइए, कोई भी तरीके की दिक्कत, गर्दन इधर करके दिखाइए, झुक के दिखाइए। किसी तरीके की दिक्कत आ रही है? नहीं नहीं, आप कहाँ से आए थे ट्रीटमेंट लेने के लिए? हम तो दुबई से आए थे। दुबई से आए ट्रीटमेंट। जी जी। ठीक है, थैंक यू।